अस्सलाम वालेकुम जी, शबाद गोट फार्म से आपसे मुखातिब हूँ। गर्मी का मौसम है और गर्मी में आजकल बहुत चल रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई है। जानवरों को ना दोपहर में इनके लिए ये फ़ैन लगाया है, ये चल रहा है अभी। ये अभी इसकी हवा में बैठे हुए हैं। अब इनको ना मिलाएंगे फिर, क्योंकि गर्मी बहुत है। ये देखें अभी भी ये हवा ले रहे हैं। कुछ बाहर हैं वो लूसन खा रहे हैं, खुश्क लूसन है, और कुछ इसकी वाव में बैठे हैं।